अब इसे धीमी आंच पे बॉईल कर देते हैं। इसमें चीनी ऐड कर देते हैं अब हम। हमने इलायची पाउडर भी रखा था, पाउडर है तो पाउडर डाल दीजिए, अगर इलायची है उसे पीस के रखा था वो भी डाल देते हैं। आपके पास केसर है तो वो आप डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। अब हम ड्राई फ्रूट जो भी हमने फ्राई किए थे वो डाल देते हैं। हमने ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं। अब ये बनके रेडी हो चुकी है। चलिए इसे सर्व करेंगे हम अब। ये देखिए हमने इसे सर्व कर लिया है और हमारी खीर बनके रेडी हो चुकी है। ये देखिए इसके दाने हल्के होके ऊपर आ जाते हैं ना, जब ये पानी कलर के हो जाते हैं ना तो ये बनके रेडी हो जाती है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है वो डाल सकते हैं। मेरे पास यही थे तो मैंने ये डाले। आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप भी ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम तो चले इसे खाने और आप भी खाएं। बच्चे बूढ़े सब इसे शौक से खाते हैं। ये देखिए इसकी खुशबू भी अच्छी आ रही है। आप चाहें तो बिना भिगोए भी बना सकते हैं। ये देखिए ऐसे ये कम से कम समय में बन जाता है और इसे भिगोने पहले। ये रेडी हो चुका है। बाय गाइज।